Assalamualaikum. Welcome to my YouTube channel. Today is a rainy day. Subscribe to my channel. Viewers, please subscribe to my channel and look at the rainy day. हमें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल का बटन दबा दिए। फिर आपको जो है ना, मैं सिंध विलेज में जो मौसम के हालात या कोई भी ऐसी फेमस चीज़ें जो है वो दिखाऊंगा। आज तो सिंध में मेरे विलेज में बारिश का मौसम है, बारिश चल रही है। अभी थोड़ी सी बारिश रुकी हुई है और मौसम बड़ा ही खुशगवार, ठंडी हवा चल रही है। ज़बरदस्त मौसम है आज मेरे गांव में। ब्यूटीफुल रेनिंग डे टुडे।